दिए गए विकल्पों में से उसे चुनिए जो अन्य तीन से भिन्न है। पहला ऑप्शन है 42-28, बी ऑप्शन है 28-14, सी ऑप्शन है 30-24, डी ऑप्शन है 49-35। तो अंतर देखना अपन को सबसे पहले इसमें, क्योंकि या तो अंतर होगा या भाग होगा, गुणा होगा, कुछ भी होगा इसमें। तो अल तीनों से भिन्न है, तो दोनों के बीच में अंतर कितने का है? 14 का है। इन दोनों के बीच में 14 और 28 14 का है। इन दोनों के बीच में 24 और 6 30 का है। 35 और 14 49 का है। तो 14 का अंतर है, इसमें 6 का है। तो सबसे भिन्न कौन सा होगा? सी, 30 और 24।